तो गाइस आज मैं आपको सिखाऊंगा कि हमें ये जो फ़ैन है इसको 12 डीसी वाले अडेप्टर से कैसे चलाए। तो गाइस ये रहा 12 डीसी अडेप्टर, ये गाइस इसके ठीक है। तो गाइस अब हमें इसकी वायर को स्ट्रिप कर लेना है और इसकी वायर तो ऐसे ही रहने देने का और उसमें हमें मैच करना है। इस फैन को इधर खींचना है, कुछ दिख नहीं रहा होगा। जो कलर की वायर है उनको पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगाना है गाइस। लग जा गाइस, इसको पतला कर लिया। इसको ऐसे लगा देने का है। इसके बाद गाइस इसको टेप करना है। गाइस मैं प्रोफेशनल हूँ, इसलिए गाइस मैं रिस्क लेके आई थिंक सो इसको ऐसे टेप कर देने का है और टाइटली टेप करना है। गाइस इसको ऐसे टेप कर लेना अच्छे से। अब उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अरे भाई मेरा कैमरा गिरने वाला था। इसको बंद करना है, इसको प्लग के पास आना है। ये रहा गाइस मेरा प्लग। इस प्लग को गाइस ऐसे निकालेंगे और ये जो हमने 12 वोल्ट डीसी का फ़ैन के लिए लगाया और गाइस अब इसे टर्न ऑन करेंगे और गाइस ये मेरा फ़ैन चल चुका है। गाइस मैं कुछ एडिटिंग कर रही है गाइस, इसकी वायर यहीं पर जा रही है। ओके गाइस घूम रहा है, इसमें पावर भी इनफ है। तो गाइस मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।